ये वीडियो जो है जो अभी आप देखने वाले हैं वो रॉयल एनफील्ड के एग्जॉस्ट के बारे में, वो रॉयल एनफील्ड एग्जॉस्ट के साउंड के बारे में। आफ्टर मार्केट या फिर बाहर से कोई एग्जॉस्ट नहीं लगवाया है। हेलो भाई लोग, क्या हाल चाल। वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल और मैं हूं आप सबका दिव्यांश सिंह। इस वीडियो को जो हम शुरू करने वाले हैं उसके बारे में मैं कुछ बता देना चाहता हूं पहले ही। ये एग्जैक्टली रॉयल एनफील्ड एग्जॉस्ट और रॉयल एनफील्ड के इंजन के साउंड के बारे में। अब क्या है कि मेरे दोस्तों के पास जो रॉयल एनफील्ड है उसमें कोई भी आफ्टर मार्केट या फिर एक्स्ट्रा जो बाहर से एग्जॉस्ट लगता है वो नहीं है। इस वजह से जब मैं ये वीडियो बना रहा था एग्जॉस्ट रॉयल एनफील्ड एग्जॉस्ट के साउंड को लेकर के, तो उसमें उतना मज़ा नहीं आ रहा था। इसलिए मैंने अपने दोस्तों के पास जो 2-3 रॉयल एनफील्ड हैं उन सबका अलग अलग वीडियो बनाया है। और रॉयल एनफील्ड का सबका अलग अलग वीडियो है उसमें, जिसमें आपको इंजन और एग्जॉस्ट का साउंड मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक का बटन जरूर हिट करें। उसमें क्या है कि अलग अलग जब मैं रॉयल एनफील्ड के साउंड की जब मैं बना रहा था तो हर एक बाइक जो है वो अलग अलग किलोमीटर ट्रैवल की हुई है। जैसे कोई बाइक है जो अभी 100 कुछ किलोमीटर ट्रैवल की हुई है, कोई बाइक है जो 1000 किलोमीटर से ज़्यादा ट्रैवल की हुई है। तो उस वजह से अलग अलग एग्जॉस्ट के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कौन सा सॉन्ग किलोमीटर कौन कितना किलोमीटर चला है और किसके साउंड कितना स्मूथ है, क्या करने पे और ज़्यादा स्मूथ हो सकता है साउंड। और देखिए रॉयल एनफील्ड के बारे में जो एक एग्जॉस्ट का साउंड होता है, जो एक मतलब वो वाला ये वाला साउंड वो अलग चीज़ होता है, लेकिन होना चाहिए जो एग्जॉस्ट इंजन को बहुत ज़्यादा अच्छा रखे, एग्जॉस्ट भी स्मूथ हो, साउंड भी अच्छा आए और वो बहुत ज़्यादा मतलब इंथुजियास्टिक हो, अच्छा लगे, चलाते वक्त लगे, एनर्जी लगे। क्योंकि रॉयल एनफील्ड सिर्फ एनर्जी ही के लिए लिया जाता है। रॉयल एनफील्ड बहुत कोई ले रहा है आज की डेट में, जो कि यूथ होता है सिर्फ और सिर्फ एनर्जी के लिए। तो अभी हम वीडियो शुरू करने वाले हैं और उसके बाद आप देखिए इसमें कि रॉयल एनफील्ड में रॉयल एनफील्ड के अलग अलग साउंड को लेकर के कैसा आपको फील होता है। अगर आपको डिफरेंस फील हो रहा है तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं, और अगर डिफरेंस फील नहीं हो रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके वो भी बताएं मुझे कि आपको डिफरेंस फील नहीं हो रहा है। और देखिए एग्जैक्टली मैं इस वीडियो में बहुत टाइम लग गया मुझे, क्योंकि और चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें सपोर्ट करने के लिए। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं अगर उन्हें भी रॉयल एनफील्ड एग्जॉस्ट के बारे में या फिर साउंड जो ओरिजिनल साउंड होता है उसके बारे में जानना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये पहली बुलेट जो कि मेरे दोस्त गुड्डू की है। ये रॉयल एनफील्ड 350S है जो उसने अभी कुछ दिनों पहले ही ली है। इसकी भी वीडियो मैंने बनाई थी, डिलीवरी वीडियो, और आप वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है। जैसा आप देख सकते हैं ये 125 किलोमीटर ही चली हुई है सिर्फ। और अब सुनिए इसके एग्जॉस्ट और इसके इंजन का साउंड। हम इंजन स्टार्ट करते हैं अभी थोड़ी देर में। ओरिजिनल और रॉ साउंड है इंजन का जो आप यहाँ सुन रहे हैं। और जो एग्जॉस्ट का साउंड भी हमने आपको सुना, जैसा कि अभी ये सुन सकते हैं आप, वो भी एकदम रॉ है। इसमें कोई भी फेवर नहीं किया हुआ है, ये जो कंपनी से मिला है वही है। ये था पहला रॉयल एनफील्ड। अब हम चलते हैं सेकंड रॉयल एनफील्ड पे, जो कि मेरे दोस्त सोनू का है। ये 579 किलोमीटर चला हुआ है, जैसा आप यहाँ मीटर में देख सकते हैं। और अब इसको भी हम स्टार्ट करेंगे और इसकी भी साउंड आपको सुनाएंगे। ये भी एकदम ओरिजिनल और रॉ होगा।
इसमें हमने रेस देकर के भी आपको सुनाया कि एग्जैक्टली साउंड किस लेवल तक जाता है इसका, एग्जॉस्ट और इंजन दोनों। जो भी बुलेट लेता है वो चाहता है कि उसका साउंड और अच्छा हो, लेकिन कंपनी फिटेड जो चीज़ें होती हैं वो बहुत कोई को पसंद होती है। अगर आपको ये चीज़ भी पसंद है तो भी इसमें कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही अच्छा और मीठा साउंड आता है इसका। अब हम चलते हैं अपनी तीसरी बुलेट की ओर, जो कि चल चुकी है 15,297 किलोमीटर, जो कि मेरे दोस्त आकाश की है। ये जो बुलेट है ये BS4 बुलेट है, जो कि उसने ली थी अप्रॉक्सीमेटली 2 साल पहले। मुझे सबसे अच्छा साउंड इसी रॉयल एनफील्ड का लगा था, जो कि बहुत ज़्यादा चली हुई है, जो कि मेरे दोस्त सोनू की है। और बगल में जो आप बुलेट देख सकते हैं वो मेरे दोस्त गुड्डू की है। दोनों के साउंड को हम कंपेयर कर रहे थे। वैसे ये कैमरा और माइक जस्टिफाई नहीं कर सकता है, लेकिन वो जो दोनों का साउंड था वो बहुत ही अलग और बहुत ही ज़्यादा एनर्जेटिक था। अगर वहाँ पे एक्सीलेटर लेने के बाद आपको थोड़ा सा पिकअप, मतलब रेस देने के बाद अगर आपको अच्छा लग रहा हो, वो बहुत ज़्यादा अलग फीलिंग होती है। अभी आपने तीनों ही रॉयल एनफील्ड के साउंड को सुना। मैं आपको बताना चाहूँगा मुझे तीनों में से जो लास्ट आकाश का साउंड था रॉयल एनफील्ड के इंजन का और उसके साइलेंसर का, वो मुझे सबसे मीठा लगा था। क्योंकि हो सकता है मैं पर्सनली उसे सुन रहा था, आप एग्जैक्टली कैमरा पे उसे सुनोगे या फिर वो जो माइक से मैंने रिकॉर्डिंग किया वो शायद उसे जस्टिफाई ना कर पाए, लेकिन मुझे सबसे अच्छा जो लगा था वो उसी का साउंड लगा था, आकाश की बाइक का। उसके भी कुछ कारण हो सकते हैं। पहली बात कि गुड्डू का जो बाइक है वो अभी तक एक भी सर्विस नहीं हुआ है, और सोनू का जो बाइक है वो जो है वो एग्जैक्टली कुछ भी कहा जाए तो वो अभी भी नया ही है। उसकी फर्स्ट सर्विस हो चुकी है लेकिन फिर भी वो नया है। और जो तीसरी जो आकाश की बाइक थी वो उसकी सर्विसिंग और उसका जो कंडीशन है, जो आकाश मेरा दोस्त जो अपनी बाइक रखता है वो बहुत ज़्यादा ही अच्छे से रखता है। वो बहुत केयरफुली बहुत ही मेंटेन तरीके से रखता है। और कुछ दिनों पहले ही उसने अपनी सर्विसिंग भी करवाई थी, और उसने जो नया इंजन ऑयल डाला था उसके बाद हम सबको ये बात लग रही थी कि उसका साउंड जो है बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया है। तो अगर आप अपनी बुलेट लेने की प्लान कर रहे हो या फिर आपके पास बुलेट है और अगर आप उसे ठीक से मेंटेन करते हो तो आपके एग्जॉस्ट और इंजन का साउंड बहुत ही अच्छा हो सकता है। चलिए एक बार में मैं मान भी लेता हूँ कि जो एग्जॉस्ट है वो सब चाहते हैं कि थोड़ा लाउड हो, थोड़ा अच्छा हो, लेकिन इंजन एग्जैक्टली इंजन का जितना ही लाउड होगा अगर इंजन, उतना ही ज़्यादा दिक्कत हो सकता है। रॉयल एनफील्ड या फिर बुलेट में लोग पटाखे मारने के लिए बहुत ज़्यादा सोचते हैं या फिर चाहते हैं। अगर मैं कहूँ तो ज़्यादातर लोग ये करते भी हैं, लेकिन उससे इंजन साउंड में बहुत इफेक्ट पड़ता है, इंजन पे भी इफेक्ट पड़ता है। तो अगर आप अपने बाइक को प्यार करते हैं और उसे ठीक से रखना चाहते हैं तो प्लीज़ ऐसा ना करें और अपनी बाइक की बहुत ज़्यादा केयर करें। अगर आप अपनी बाइक की केयर करेंगे, बहुत ज़्यादा अच्छे से रखेंगे, तो फिर डेफिनेटली वो आपको वैसा ही रिटर्न भी देगी। वो हो सकता है आपको कहीं ना फंसने दे, क्योंकि बाइक को जैसा आप मेंटेन करोगे वैसा वो रहेगी। इसलिए ये सब बातें मैं कह करके अभी अपनी वीडियो को अंत करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मुझे सपोर्ट करने के लिए, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें। और डिस्क्रिप्शन में मैंने और भी अपने बुलेट की डिलीवरी बाइक्स जो थी वो गुड्डू और आकाश की, वो दोनों डाल रखी है। दोनों की डिलीवरी मैंने ली थी, उसकी वीडियो भी हमने बनाई थी, तो वो भी मैंने डाल रखी है। अगर आप चाहें तो आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। थैंक यू, हैव अ ग्रेट डे।